बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप। आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश क्लास सेकंड का चैप्टर नंबर 2 पोएम रेन। नाउ लेट अस रिसाइट दिस पोएम। द रेन इज रेनिंग ऑल अराउंड, इट फॉल्स ऑन फील्ड एंड ट्री, इट रेन्स ऑन द umbrellas here and on the ships at sea. This poem is written by Robert Louis Stevenson. द रेन इज़ रेनिंग ऑल अराउंड। मेरे बच्चों, इस पोएम में कहा गया है जो रेन मतलब बारिश होती है, ये हर तरफ पड़ रही है। इट फॉल्स ऑन फील्ड एंड ट्री, जो पड़ती है बारिश खेतों में भी पड़ती है, हमारे छातों पर भी पड़ती है। इट रेन्स ऑल्सो ऑन द अम्ब्रेलाज, और ये रेन जो है ये हमारे छाते पर भी पड़ती है। एंड ऑन द शिप्स एट सी, और समंदर में जो किश्तियाँ चल रही हैं, जो शिप्स चल रहे हैं, उस पर भी ये बारिश पड़ती है। और प्यारे बच्चों, हमने कौन कौन से नए वर्ड्स, कौन कौन से नए अल्फाज इस पोएम में सीखे हैं। तो यहाँ पे है फील्ड्स। तो फील्ड्स का मतलब होता है खेत। तो दूसरा वर्ड हमने इस पोएम में सीखा है अम्ब्रेलास। तो अम्ब्रेलास का मतलब होता है छाते, यानी छतरियाँ। तो और तीसरा जो हमने यहाँ पे वर्ड सीखा है वो है शिप्स। तो शिप्स का मतलब यहाँ पे होता है बड़ी बड़ी नाव, यानी बड़ी बड़ी किश्तियाँ। तो आज इतना ही। तो कल हम इंशाल्लाह इसी पोएम के हवाले से एक्सरसाइज करेंगे।